बात बात पर छींका जाना, कहीं भी देखते हुए छींका जाना। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नवीन पांडे, हमारे साहस होम्योपैथी चैनल में आपका स्वागत है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं इनको हर बात पर थोड़ी सी भी धूल होगी, थोड़ा सी भी धक्कड़ होगी, कहीं पर थोड़ा धुआं आ गया तो हर बात पर उनको छोटी छोटी बातों पर तुरंत छींका आने लगती हैं। मैं तो भी आर्टिफिशियल निकाली, उनको ओरिजिनल में आती है। उस पर दवाई बताने जा रहा हूँ। जो आज का टॉपिक यही है कि बात बात पर छींका जाना। छींक पर दवाई बताने जा रहा हूँ। चलिए दवाई नोट करते हैं। बहुत कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा दवाइयाँ, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन। मेरा काम यही है कि मैं कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहा हूँ। और साथ में अभी तक लगातार लगभग 100 दिन से ऊपर हो गए, डेली एक वीडियो डेली अपलोड कर रहा हूँ। और आप लोग इस तरह से मुझे कमेंट में बताते रहेंगे कि किस इसी चीज़ का वीडियो बना के दीजिए। जो मुझे कमेंट में वीडियो बताते रह रहे हैं उसी हिसाब से मैं नए नए वीडियो बनाते रह रहा हूँ। और आप भी बताइए ताकि मैं नई नई वीडियो बनाते रहूँ। चलिए दवाई नोट करते हैं। सबसे पहले आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम 5 बूंद सुबह शाम लीजिए। 5 बूंद सुबह, 5 बूंद शाम। कुछ नहीं करना है, इस तरह से खोलते हुए मुंह में टपकाते हुए ले लेना है इसको। और इसी के साथ में जो अगली मेडिसिन है वो बताने जा रहा हूँ। ये बाइफोर्स कंपनी की पोलिनोसान है। इसको ब्लूम नंबर 27 भी बोलते हैं। इसकी 20 बूंद सवेरे, 20 बूंद दिन में, 20 बूंद शाम को लेंगे आधे कप पानी में मिलाते हुए, तो बहुत अच्छे रिजल्ट से मिलते हैं बाइफोर्स कंपनी की। हाँ, कई लोग जगह सारे रेट पूछते हैं। जो मेरी पास में पड़ा हुआ है 125 रुपये का है और ये 2016 का बना हुआ है। बाइफोर्स एजी कंपनी बम्बे की है। बहुत अच्छी रिजल्ट है इसके। आर्सेनिक के साथ में आर्सेनिक 5 बूंद सुबह शाम और साथ में ब्लूम नंबर 27 को लेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नए वीडियो के साथ में कल फिर प्रस्तुत होता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।